कटरा से 13 किलोमीटर की यात्रा के बाद भक्त पहुंचते हैं त्रिकुटा पर्वत की गुफा में, जहां मां वैष्णो देवी का दरबार है। मान्यता है कि मां ने यहां भैरव राक्षस से बचने के लिए तपस्या की थी। जब भैरव ने उनका पीछा किया तो मां ने उसे मारकर मोक्ष दे दिया। आज भी भक्त जय माता दी बोलते हुए उसी पवित्र गुफा तक पैदल चढ़ते हैं, आस्था, शक्ति और शांति की तलाश में।